नमस्कार, आप देख इंडिया टाइम न्यूज में आपका स्वागत। बलिया जिले में आतंकों के खिलाफ गालों पर दिल्ली के चाटे होते, अगर हमने 2 के बदले 20 सर काटे होते, बार बार दुनिया के आगे हम शर्मिंदा ना होते और हमारे सारे सैनिक सीमा पर जिंदा होते। आतंकवाद के खिलाफ हरिओम पावर की यह कविता पुलवामा हमले के बाद चारों ओर गूंज रही है। नम आंखों के साथ सब एक दूसरे से शायद यही पूछ रहे हैं कि आखिर कब तक ये लुका छुपी के खेल में वीर सपूतों को बल दी जाएगी। आतंकी हमले में शहीद जवानों के सम्मान में जिला अधिकारी न्यायालय में सिटी मजिस्ट्रेट डॉक्टर विश्वास की अध्यक्षता में शोक सभा आयोजित की हुई। इसमें 2 मिनट का मौन रखकर जवानों की आत्मा की शांति की कामना की गई। मायूस एवं उदास अधिकारियों ने आक्रोश जताते हुए सरकार से कठोर कार्रवाई करने की मांग की। मेरा नाम रीमा यादव है और मैं पाकिस्तान को अब मुंहतोड़ जवाब देना चाहती हूँ कि जो ये हमारे शहीदों के प्रति ये अपराध हुआ है, मैं प्रधानमंत्री से कहना चाहती हूँ कि उनको मुंहतोड़ जवाब दे। जो हमारे देश के शहीद हैं और उनको जो हमारे देश के लिए शहीद हुए हैं उनको उनकी कुछ ना कुछ सफलता किया जाए, उनके प्रति न्याय किया जाए। की मांग क्या चाहते हैं आप लोग? हम चाहते हैं कि जिस प्रकार एक छोटे आतंकवादी संगठन ने इतने विशाल देश पे इतना बड़ा क्षति पहुंचा दिया, हमारे 30-40 जवान शहीद हो गए, वो भी बिना जंग लड़े। मैं देश से चाहूंगा, देश के प्रधानमंत्री से चाहूंगा कि आप इन्हें ऐसा मुंहतोड़ जवाब दीजिए कि ऐसी कोई भी संगठन, ऐसी कोई भी देश, ऐसी कोई भी राष्ट्र ऐसे कार्यों को करने से पहले 100 बार सोचे। बताइए। मैं विवेक कुमार सिंह, सचिव शिक्षा शक्ति सहयोग संस्थान। किस तरह का आपने रैली निकाली आज? सर, ये रैली नहीं, ये एक वेदनापूर्ण हमारी पद यात्रा है जो हमारे देश में कुछ तुच्छ आतंकवादियों द्वारा, जिनके पास कौशल नहीं था, जिनके पास प्रतिभा नहीं था कि हमारे देश के लोगों के साथ सामना कर सके, हमारे देश के नौजवानों के साथ सामना कर सके, उनके द्वारा हमारे 40-45 नौजवानों को, देश के वीर शहीद गति को प्राप्त हुए हैं, उनको हम भावभरी श्रद्धांजलि देने के लिए यहाँ पे उपस्थित हुए हैं। इनके बारे में क्या करना चाहते हैं आप? पाकिस्तान के बीच में क्या करना चाहते हैं? मैं ऐसे देश, ऐसे राष्ट्र जिनके पास अपनी नैतिकता ना हो, वो चाहे पाकिस्तान ही क्यों ना ये करता हो, मैं उन्हें मैसेज करना चाहूंगा कि देखिए, आप इस घृणित कार्य से अपने आप को नीचा कर रहे हैं। आपको कुछ कार्य करना है तो अपने देश का विकास कीजिए, आपको कुछ कार्य करना है तो अपने नौजवानों का विकास कीजिए। और मैं एक मैसेज देना चाहूंगा कि अगर आप नहीं मानेंगे, हमारे देश के युवा आपको इसका परिणाम दिखाएगा। देश के प्रधानमंत्री से आप लोग क्या उम्मीदें बनाए आप लोगों ने? हमारे देश के यशस्वी प्रधानमंत्री से मैं आग्रह करूंगा कि आप अब गीता के उस श्लोक को पढ़िए जिसमें भगवान कृष्ण ने कहा था कि अगर हमारे मातृभूमि की रक्षा के लिए हमें अपने पिता के ही विपक्ष में खड़ा होना हो तो हमें खड़ा होना चाहिए। मैं देश के यशस्वी प्रधानमंत्री से कहूंगा कि अब अटल जी की रास्ते पे चल के अब वो जरूरत आ गई है, फिर से कारगिल की आवश्यकता है। आप फिर से कारगिल जैसे जवाब पाकिस्तान को दीजिए। अब सर्जिकल स्ट्राइक की जरूरत नहीं है, अब हमें कारगिल की आवश्यकता है कि वैसा जंग हो जिसमें उसे परास्त कर हम दिखा सके कि हमारे जवानों की प्रतिभा और उन जवानों का वो बलिदान का पुष्प इस जीत के साथ हम दिखा सकें। आप लोग